मेरे यहाँ आने से पहले कुछ परिंदे फड़फड़ा रहे थे और कुछ अपना पावर और कुछ अपना दबदबा दिखा रहे थे। हमने यहाँ कदम क्या रखा, सारे के सारे चूहे ना जाने कौन सी बिल में घुस गए। बाहर आओ नामर्दों, मैं तुमको अपना बेस और वाइब्रेशन इस कदर सुनाऊंगा चूहों कि जीवन भर मेरा पैर छू के आशीर्वाद लोगे, आशीर्वाद लोगे। आयुष्मान भाव। हम हैं दहशत किंग सोनी डीजे हनुमानगंज वाले। क्यों हिला डाला ना? AKN. ये टावर नहीं, सोनी डीजे का पावर है, पावर। Don't let me down. पावर है, पावर है, Power है, power है, power। सोनी डीजे का पावर है। सोनी डीजे का पावर है। सोनी डीजे का पावर है। ये डीजे नहीं, विरोधियों का बाप है। जी हाँ, बाप है। जो हमारे डीजे की आवाज और बेस से जलता है वो कहीं का नहीं रहता। क्यों, जल गया ना? हम हैं दहशत किंग सोनी डीजे हनुमानगंज वाले। लोग हमें प्यार से सोनी डीजे कहते हैं, हनुमानगंज वाले। AKN. लोग हमें प्यार से सोनी डीजे कहते हैं, हनुमानगंज वाले।